हेलो एवरीवन, वेलकम टू अचूक स्वास्थ्य रक्षा। आज मैं जो बताऊंगा आपको, देखिए सर्दियों के मौसम में कितना प्रॉब्लम होता है ये तो आपको पता ही है। सर्दियों के मौसम में हमेशा कुछ ना कुछ सर्दी जुकाम वगैरह वगैरह हमेशा इन्फेक्शन कुछ ना कुछ के होते रहते हैं और ये आम समस्या है, बहुत लोगों को हमेशा होती है, तो कोई इसमें घबराने की बात नहीं है। लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना है, अगर आपको इस मौसम में खांसी होती है तो कैसे आप राहत पाओगे वो मैं आज बताने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो कैसे आपको राहत मिलेगी वो बताता हूँ। अदरक के बारे में तो आप जानते ही होंगे कितना उसका औषधीय गुण होता है। तो अदरक के छोटे टुकड़े ले लीजिए, उसको शहद के साथ गर्म कर लीजिए जितना मात्रा में हो, ठीक है, इक्वल मात्रा में। उसके बाद गर्म करके उसका दिन में कम से कम 2 बार इस्तेमाल करिए, उससे आपको खांसी में तो फ़ायदा मिलेगा ही, साथ ही गले की खराश जो है उससे भी आपको राहत मिलेगी। तो अदरक जो होता है इस मामले में बहुत ही गुणकारी होता है, आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। यहाँ तक कि आप चाय में भी, अगर चाय सुबह पी रहे हो मान लो, तो चाय में अदरक की चाय पी सकते हो, वो फ़ायदा ज़्यादा रहेगा। इसके बाद अदरक का काढ़ा होता है, कई सारी चीज़ें, तुलसी पत्ता सारी चीज़ मिला के काढ़ा जो पीते हैं उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने आप को सर्दियों में जो है बचा सकते हो। एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो सर्दियों में करनी चाहिए जिनसे आप अपने आप को बचा सकते हो, ठीक है। तो ये इस्तेमाल करके आप अपनी खांसी को रोक सकते हो, आराम दिला सकते हो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।